नमस्कार, आप देख रहे हैं नेशन न्यूज़। औद्योगिक क्षेत्र नालागढ़ में बीती रात से हो रही बारिश ने एक बार फिर से लोगों पर कहर बरपाया है। बीती रात से हो रही तेज बारिश के कारण क्षेत्र की ज़्यादातर नदियां उफान पर आ गई है और नदियों ने रुख ग्रामीण क्षेत्रों की ओर कर लिया है, जिसके चलते औद्योगिक क्षेत्र नालागढ़ के गांव ढांग व ढाड़ी कानिया गांव के दर्जनों घरों में बारिश का पानी घुस गया है। बारिश का पानी 2-2 फीट तक घरों में घुसा हुआ है, जिसके चलते स्थानीय ग्रामीणों को खासी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है और लोग घरों से बाहर निकल चुके हैं। लोगों ने स्थानीय प्रशासन से बारिश के कारण आ रही समस्या से निजात दिलाने की मांग की है। लोगों का कहना है कि नालों में खासी मात्रा में बारिश का पानी आ चुका है और सड़क किनारे नालियां न बनने के कारण बारिश का पानी उनके घरों में घुस रहा है और उनका जिससे कि काफ़ी नुकसान हो रहा है। उन्होंने कहा है कि हर बार बारिश के दिनों में इनके घरों में पानी घुस जाता है और बार बार विभाग को शिकायतों के बाद भी समस्या ज्यों की त्यों बनी हुई रहती है। आपको बता दें कि मौसम विभाग की ओर से क्षेत्र में 15 जुलाई तक भारी बारिश होने का अनुमान लगाया गया है और अलर्ट भी जारी किया गया है। टांग टप्परियां और पंचायत टांग नीली ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਬੋਲ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਮੇਰਾ ਜੋ ਮਕਾਨ ਹੈ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ, ਮੇਰੀ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਅੱਗੇ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿੰਨਾ ਪਾਣੀ ਪਿੰਡ ਦੀ ਸੀਵਰੇਜ ਜਿਹੜੀ ਪਾਈ ਆ, ਚੋਏ ਦਾ ਪਾਣੀ ਆ, ਖੇਤਾਂ ਦਾ ਪਾਣੀ ਆ, ਸਾਰਾ ਮੇਰੇ ਮਕਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਵੜਦਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਸਵੇਰੇ ਪੰਚਾਇਤ ਨੂੰ ਪ੍ਰਧਾਨ ਨੂੰ ਫੋਨ ਕਰਿਆ, ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਸਭ ਦਾ ਪਾਣੀ ਵੜ ਗਿਆ ਇੱਥੇ। ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਨੂੰ ਮੇਰੀ ਬੇਨਤੀ ਆ ਹੱਥ ਬੰਨ੍ਹ ਕੇ ਆ ਕੇ ਦੇਖੇ ਵੀ ਕਿਹਦੇ ਅੰਦਰ ਪਾਣੀ ਵੜਿਆ, ਕਿਹਦੇ ਨਹੀਂ ਅੰਦਰ ਵੜਿਆ। मेरी बेनती है प्रशासन ਨੂੰ। और मेरा जो नुकसान हुआ, मेरा ट्रांसपोर्ट का काम आ, गड्डी खड़ी आ, मैं हुणे रात ही बाहर से आया। जे मैं रात ना आंदा उन्हें पिछे छोटे छोटे बच्चे आ, कोई अणहोणी हो जाती, कौन जिम्मेवार था ਉਹਦਾ। इस करके प्रशासन ਨੂੰ बेनती आ ਇਹਦਾ जल्द जल्द इंतजाम करिਆ ਜਾਵੇ। मेरे घर तक पानी ਉੱਪਰ ਤੇ ਆਉਂਦਾ, ਇਹਦੇ ਅੱਗੇ ਨਿਕਾਸੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਪੁਲੀਆਂ ਪਾਈਆਂ ਜਾਵੇ, ਉਰੇ ਪਾਣੀ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਰੁਕ ਜਾਂਦਾ है। हर साल मैं कहता है, हर साल ਇੱਥੇ अंदर पानी बढ़ ਜਾਂਦਾ मेरे। कौन सा गाँव है जी? क्या समस्या है? पानी की समस्या है, हमें खाना बनाने में भी दिक्कत हो रही है, बच्चे बहुत छोटे हैं। पानी कहाँ से आ रही है? पानी खेतों का आ रहा है। तो इसके बारे में जो यहाँ का प्रधान है उससे बात की थी। क्या बोले? आए ही नहीं, घर आके देखे ही नहीं उन्होंने, बिल्कुल भी नहीं। बात ही आके कह रहे कि हाँ जी हमें भरोसा है तुम्हारे पापा करोगे कुछ ही। अभी आप क्या चाह रहे हैं? हमारी समस्या का समाधान करो। प्रशासन से क्या चाहते हैं आप? पानी निकाल। बिल्कुल ठीक है। इन कुछ 4-5 घर जो हैं इसके साथ में इनका अपनी बाउंड्री वाल हुई नहीं है अभी तक, और जो आंगन का पानी है या गंदा पानी की निकासी है उसकी कैपेसिटी के हिसाब से ये ऑलरेडी यहाँ पे पूर्व प्रधान ने पाइप डाले हुए हैं जो कि उसकी कैपेसिटी बनती है। और इसके अलावा जो और ज़मीनों का पानी इन लोगों ने अपने घरों में ले रखा है, तो उसकी कैपेसिटी के हिसाब से छोटे पाइप हैं और आगे जो है इसमें सेल में डाल के बड़े पाइपों का प्रावधान कर दिया जाएगा। और अभी नया रोड बना है PWD की तरफ से, और उसमें मेरे को जो लग रहा है कि रोड की हाइट होने के कारण इनका साइड से पानी निकलने की निकासी नहीं थी, ताकि उसको जो पाइप है या PWD से बोल के या फिर हम नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर में हम डाल के 14 FC में पाइप डाल दिए। सर जैसे आपके री में खंभे लगे हुए, इनकी हालत देखो आपके सामने, कभी भी गिर सकते, पूरे गांव को नुकसान हो सकता है इसका। बिल्कुल सर, इलेक्ट्रिसिटी का पार्ट है ये, और हम अपनी ओर से इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट को बिल्कुल इस चीज़ के लिए मुद्दा उठाएंगे। और इसके साथ साथ मैं लोगों से भी आग्रह करता हूं, क्योंकि बिजली जो है हमारे लिए है और बिजली पानी हमारी मूल सुविधाएं हैं। अगर हम कहीं पे जब बात करते हैं डिपार्टमेंट की, डिपार्टमेंट आता है तो पोल लगाने की बात करते हैं तो बोलते हैं कि मेरे घर के आगे पोल नहीं होना चाहिए, पर लेकिन लाइट मेरे को चाहिए। देखिए ये भी हमारा ही पार्ट है, डिपार्टमेंट हमारे लिए है, हम डिपार्टमेंट की हेल्प करेंगे और तभी हम आगे मूल जो सुविधाएं हैं उसका हम सुविधा ले सकते हैं। कौन सा गाँव है जी? नाटी है। सर क्या समस्या है? समस्या ये है जी, पानी की समस्या सब तो जाते साड़ी समस्या हल नहीं हो रही है। बाकी सारी रात हो गए बैठे हैं, 2 बजे से लेकर ਹੁਣ तक बैठे हैं, रोटी कोई पानी नहीं है, बच्चे लेकर बैठे हैं। पानी कहाँ से आ रही है? पानी ऊपर से आ रहा है जी, सारे खेतों का पानी। तो जो यहाँ के प्रधान है मौजूदा, उनसे बात की आप? बात किया जी, सुबह से आ रहा है, 2 मिनट के लिए आया और चले गया बात करके। कौन सा गाँव है जी? ढाडी करनी है। क्या समस्या है जी? समस्या पानी नहीं है, पानी मकानों में जा रहे हैं, पानी की निकासी है नहीं हमारी। यहाँ कहाँ से रहा पानी? ये पानी ऊपर से आ रहे हैं। प्रधान नहीं आया? प्रधान आ रहा है, बुलाया था, अभी एक दफ़ा मौका दे के चला गया, बोलता निकासी करेंगे इसकी। नेशन न्यूज़ के लिए अनवर हुसैन की रिपोर्ट। Will you doubt your dreams or decide to succeed? At Shulini University,
you join the next generation of top professionals and problem solvers through world-class innovation and research. Shulini University. Think learning, think success.